आज मैं तुम्हें एक नहीं दो नहीं बल्कि 10 ऐसा साउंड इफेक्ट देने वाला हूँ जिसे पर्सनली मैं भी अपने वीडियोस में यूज करता हूँ और बहुत से बड़े बड़े क्रिएटर्स भी इसे अपनी वीडियोस में यूज करते हैं। हाँ, तुम भी अपने किसी भी वीडियोस में इन साउंड इफेक्ट को यूज कर सकते हो बिना किसी कॉपीराइट प्रॉब्लम के। और ये वीडियो इस चैनल की मोस्ट डिमांडिंग टॉपिक है, तो इसी बात पर इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो एंजॉय करो।